इसमें कुछ कहा गया है भाई। सारी उसे मेरी काट करके भेज दी। यूट्यूब में ये चला रहे हैं मैडम। हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर ऋतुपेंद्र फिर आप लोगों के सामने आ गई। आप रिकॉर्ड हो गया है। फीवर फीवर के लिए बताना चाहती हूँ। किसी भी प्रकार का फीवर हो, जैसे नॉर्मल फीवर हो, सिर दर्द करके फीवर आता हो, तो आप पैरासीटामोल प्लस डाइक्लोमाइन ले सकते हैं। इसमें पैरासीटामोल प्लस डाइक्लोमाइन इसलिए है क्योंकि अधिकतर देखें तो फीवर के साथ दर्द रहता ही है, पूरे बॉडी में दर्द रहता है और फीवर भी रहता है। तो आप ये पैरासीटामोल ले सकते हैं दोस्तों। ये इजी मिल जाता है और ये कम प्राइस भी है, और इसको कहीं भी मेडिकल स्टोर में ले सकते हैं। पैरासीटामोल प्लस डाइसाइक्लोमाइन ये कमर दर्द, जैसे फीवर के साथ कमर दर्द भी आता हो और बॉडी पेन भी हो, तो किसी भी प्रकार का फीवर हो तो आप ये पैरासीटामोल और डाइक्लोमाइन वाला टैबलेट आप ले सकते हैं। और हम दूसरी टैबलेट के बारे में बात करेंगे। जैसे मुंह में छाले आते हो, पेट साफ नहीं होता हो, जैसे पेट साफ नहीं होता तो अपने को मुंह में छाले आ जाते हैं। मुंह में छालों के लिए इसमें बताया है दोस्तों, आप देख रहे हैं ये इसमें बना है राइबोफ्लाविन। ये विटामिन बी है। ये विटामिन बी से बना है। ये विटामिन बी एंड फॉलिक एसिड से बना है। ये आप ले सकते हैं। ये भी इजी मिल जाता है और मार्केट में मिल जाता है और सस्ते दाम में भी मिल जाता है ये टैबलेट। तो ये मुंह में छाले आते हैं, जैसे मुंह उसको हम अल्सर भी बोल सकते हैं, छाले माउथ अल्सर भी कह सकते हैं उसको। तो ये माउथ अल्सर के लिए आप राइबोफ्लाविन टैबलेट यूज कर सकते हैं। ये मल्टीविटामिन आपको मतलब जैसे कमजोर वीकनेस लगता हो, कमजोर लगता हो अपने को, तो ये मल्टीविटामिन आप ले सकते हैं। मल्टीविटामिन का मतलब है इसमें बहुत से विटामिन को मिलाकर बनाया गया है। ये इसमें जूस, संतरे, खरबूज और भी बहुत सारे विटामिन फ्रूट्स से मिलकर बनाया गया है। और जैसे दस्त है, अपने को दस्त हो रहा है, आपको मतलब दस्त हो रहा है, डायरिया, डिसेंट्री, दो प्रकार का होता है। डायरिया, डिसेंट्री एमाबियोइक होता है और एरोबिक होता है। तो एमीबा मीन बैक्टीरिया से होता है, एरोबिक माने अपने को कहीं भी किसी भी मौसम में हो जाता है। तो आप ओफ्लॉक्सासिन टैबलेट यूज कर सकते हैं। ये एंटीबैक्टीरियल के लिए है। न्यूमोस्लाइड, हम न्यूमोस्लाइड के बारे में बात करेंगे। न्यूमोस्लाइड टैबलेट दिखा रहे हैं। जैसे स्ट्रेस आ जाता है, थकान, मतलब दर्द रहता है सर पे या बॉडी पे, जॉइंट पेन या कहीं भी दर्द रहता है, तो आप न्यूमोस्लाइड टैबलेट ले सकते हैं। ये हर प्रकार के दर्द को रिलीफ देता है। न्यूमोस्लाइड प्लस पैरासीटामोल इसलिए सभी टैबलेटों में कंबाइन रहता है, कॉम्बिनेशन दिया जाता है, क्योंकि दर्द के साथ फीवर रहता है। ये पैरासीटामोल जिनको विदाउट पेन वाला फीवर रहता है, जिसमें ओनली फीवर रहता है, दर्द नहीं रहता है, तो ये ओनली पैरासीटामोल आप ले सकते हैं। ये 1 रुपए की एक टैबलेट मिलती है। आप इसको कहीं भी किसी भी मार्केट में इजीली प्राप्त कर सकते हैं। सिट्रीजिन ये शीत वाली है। मैंने पहले वाले चैनल पे बताया गया है कि सिट्रीजिन जो है ये शीत के लिए होता है, जैसे दांत खुजली वगैरह, सर्दी जुकाम वगैरह, इसके लिए बहुत ही उपयोग में ले सकते हैं। ये एमॉक्सिलिन एंटीबायोटिक है दोस्तों। आपके दांतों में दर्द हो या कहीं पर भी दर्द हो, जो बैक्टीरिया से ग्रो कर रहा हो, बैक्टीरिया एक्ट कर रहा हो, तो आप ये कैप्सूल है, एमॉक्सिलिन कैप्सूल आप ले सकते हैं। इसके साथ में आइबुप्रोफेन टैबलेट कॉम्बिनेशन ले सकते हैं, एमॉक्सिलिन प्लस आइबुप्रोफेन दर्द के लिए। और दांतों में कीड़ा लगा हो, काले दिख रहे हो दांत, और
जैसे बहुत ज़्यादा झंझनाहट आ रहा हो तो आप उस फिर डेंटल डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा। उसमें कीड़ा अंदर तक जा चुका रहता है, वो इन्वॉल्व कर लेता है पल्प को, तो उसमें अपन ठंडा गर्म महसूस करते हैं, झंझनाहट आता है, फिर वो रेडिएट पेन होता है, कान तक जाता है फिर दर्द। तो उसके लिए अपने को डॉक्टर को दिखाना पड़ता है। फिर उसमें RCT प्रोसीजर होता है। ये भी एमॉक्सिलिन है, वो 500 mg था, ये 250 mg। ये बच्चों के लिए है, वो बड़ों के लिए है। और ये मेट्रोनिडाजोल, आपको किसी भी प्रकार के दस्त, पेट में दर्द, ऐंठन, पेट में ऐंठन टाइप के, ज़्यादातर महिलाओं को पेट में ऐंठन टाइप का दर्द होता है MC पीरियड के टाइम में, या कभी भी पेट में दर्द होता है, खाने पीने में गड़बड़ी के कारण भी अपना इंटेस्टाइन सही से काम नहीं कर पाता, तो ये मेट्रोनिडाजोल ले सकते हैं। ये भी एंटीबायोटिक है। और जैसे जिंजाइवा स्वेलिंग हो, जिंजाइवा में इन्फ्लामेशन हो, जिंजाइवा मंस मसूड़ों में सूजन हो, पस भर जाता है, तो एंटीबायोटिक में एमॉक्सिलिन, मेट्रोनिडाजोल, टेट्रानिडाजोल ये सब ले सकते हैं। ये ORS उल्टी दस्त के लिए, उल्टी दस्त, घबराहट, पेट में सही पाचन नहीं आना, ये तो ये मतलब ये ओरल डिहाइड्रेशन सॉल्ट है। जैसे अपने बॉडी में नमक की कमी हो तो डिहाइड्रेशन की वजह से अपने को दर्द के साथ और उल्टी दस्त चालू हो जाता है, तो अपना बॉडी को ये फ्लूइड के लिए रिस्टोर बॉडी फ्लूइड देता है। और इलेक्ट्रोलाइट लॉस्ट ड्यू टू डिहाइड्रेशन, ये अपने बॉडी में जो डिहाइड्रेशन नहीं रहता है, पानी की मात्रा कम हो जाती है, तो अपने शरीर में गर्मी के कारण डायरिया, डिसेंट्री होने लगते हैं। तो आप ORS का घोल 1 लीटर पानी में एक पाउच ले लेते हैं। इसमें से 1 पाउच लेकर 1 लीटर पानी में घोल बनाकर जितना टाइम आपको प्यास लगे आप इसी को पिएंगे, तो आपका डायरिया, डिसेंट्री ठीक हो जाएगा। ये बच्चों के लिए है। बच्चों को उल्टी दस्त आ रहे हैं, डायरिया जा रहे हैं, तो बच्चों को मेट्रोनिडाजोल और ओफ्लॉक्सासिन का जो ये सस्पेंशन है, आप ये बच्चों को पिला सकते हैं। ये मार्केट में कहीं भी अवेलेबल रहता है। थैंक यू दोस्तों, आप मेरे YouTube चैनल को देखने के लिए, और मेरे YouTube चैनल को आप सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें और लाइक करें, ताकि मेरे और भी आने वाले वीडियो आपको शो हो।